हेलो दोस्तों, राम राम जी। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। सावन का महीना शुरू हो चुका है, पहला सोमवार सावन का। मैं हर सावन में सोमवार के व्रत रहता हूँ, बचपन से ही, जब से होश संभाला है। मेरे याद भी नहीं कि मैं कब से सावन के व्रत रहता हूँ। और मम्मी होती आज तो पूरा महीना सावन का व्रत रहती, लेकिन अब की बार में हमारे साथ नहीं है। अब की बार क्या, हर सावन ऐसे चल जाएगा हमारा बिना मम्मी के। तो आज मम्मी की भी बहुत याद आई कैसे, क्योंकि वे भी सावन का व्रत रहती थी और मैं भी सावन का सोमवार का व्रत रहता था। पूजा भी सावन के व्रत रहती है, लेकिन अब की बार उसका मन नहीं है सावन के व्रत रहने का। तो मैं तो हर साल रहता हूँ और अब की बार भी सावन के व्रत रखा हूँ। तो आप सभी को इस पावन महीने की हार्दिक शुभकामनाएं। भोलेनाथ सब पर कृपा करे और भोले बाबा सबको प्यार दे, अपना आशीर्वाद बनाए रखे सब पर। और आज मौसी जी के लड़के का जन्मदिन है, अमित का, छोटा भाई है अमित। एक बार वीडियो में आया हो, अभी जनवरी में आया था वो, जब उसकी वीडियो बनाई थी मैंने। उसका जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। इन सब्सक्राइबरों का आज मेरे जन्मदिन है, उनको भी जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज का अपना व्लॉग शुरू करता हूँ। जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। दोस्तों गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज सावन का पहला सोमवार, तो आज मेरा व्रत है। तो आज मैं सुबह सवेरा उठकर हाथ धोकर चलता हूँ बाबा को, भोलेनाथ के दर्शन करने के लिए। मंदिर में है, पास हमारे मंदिर है, और उसमें जल अभिषेक करना है भोले बाबा का। तो वहीं पर जाकर अभिषेक करूँगा और उसके बाद घर आकर दिया लगाऊँगा। तो आज से दिया लगाना शुरू कर दूँगा घर में। और काफ़ी समय हो चुका है घर में दिया लगाए। मम्मी ने दिया लगाया था घर में, या मम्मी के लिए अमन कराया था जब दिया लगाया था। और उसके बाद आज दिया घर में लगाएगा। मन नहीं करता पूजा पाठ करने का, फिर भी सावन के महीने से शुरुआत करते हैं। और देखे थोड़ी बूंदाबांदी सी हो रही है सुबह के टाइम भी। और पूजा रसोई में खाना बना रही है, चलो देखते हैं क्या खाना बना रही है पूजा आज। और पूजा जो है खाना बना रही है पापा जी के लिए। और देखो कितना अच्छा बादल हो रहा है, बरसात का मौसम है। आज ही बरसात होएगी भोले बाबा की कृपा से। और दादी बाबा के लिए नाश्ता, सुबह का नाश्ता 2 रोटी के साथ, और थोड़ी सी खिचड़ी है। भाई चलो लो। तो देखिए थोड़ा बूंदाबांदी पड़ रही है, और मैं जल अभिषेक कर आया हूँ भोले बाबा का। मंदिर में गया था, लेकिन वहाँ का व्लॉग नहीं बना के लाया हूँ मैं, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगा। अगली बार जाऊँगा जब व्लॉग बनाऊँगा भोले बाबा के साथ। तो अब मुझे ड्यूटी पर जाना है, तो मैं भी रेडी हूँ और थोड़ी बार थम सा चलता हूँ। तो देखिए मैंने आज अंदर की मशीन खोली है, ये देखिए मशीन खोल कर देखिए अंदर से कैसा निकला। तो आज मुझे से सफाई करनी है, क्योंकि अंदर मैल जमा है बहुत ज़्यादा, देख सकते हैं आप। जो कपड़े धोने का, जो कपड़े धोते हैं उसका मैल जम रहा है। 6 महीने हुए अभी, तो 6 महीने में इतना मैल जम गया, देखिए। और ये भी इसमें से निकला है, ये देखिए, ये भी इसी अंदर से निकले हैं। अंदर भी देखिए कितना मैल जम रहा है। तो आज इसकी साफ सफाई करते हैं। ये 6 महीने में इतना मैल जम गया बहुत ज़्यादा, देखिए। तो इसकी साफ़ सफाई आज हो जाएगी पूरी तरह से। तो मैंने इसे खोल दी थी। और कपड़े वाले ब्रश से सफाई की मैंने, लेकिन उससे अच्छी सफाई नहीं हो पाई। अंदर की बार की सफाई हो गई, लेकिन अंदर की सफाई तो छोटे वाले ब्रश से किया है, जो दांत साफ करते हैं जिनसे, तो उनसे कर रहा हूँ सफाई। तो इनसे भी अच्छी सफाई हो रही है। और कुछ दिन पहले मशीन खुलवाई थी हमने मिस्त्री पे, तो उसमें थे 3 सिक्के लेने थे, 2 10 के और 1 5 का सिक्का और 1 का सिक्का। और जो इसके बारीक बारीक होल है, वे तो दांतों वाले ब्रश से साफ़ हो रहे हैं। और इसमें मैल बहुत अच्छी तरीके से जम चुका है,
उतारना बहुत भारी हो रहा है, लेकिन इससे ऐसा उतार रहा हूँ मैं। इतना मेहनत करनी पड़ रही है इसमें, बहुत बारीकी काम है इसमें। हाथ दुखा लगे, बराबर के साफ हो चुके हैं, मुझे अंदर के रह गए हैं बस, अंदर अंदर के साफ करने हैं। और मशीन का व्हील जो है मैंने साफ़ कर दिया है, जो घूमने वाला होता है इसमें, तो वो साफ़ हो चुका है अच्छी तरह से। तो अंदर की सफाई करनी रह गई है, तो अंदर की सफाई भी करता हूँ अब। नहीं, इसके अंदर तो लिखा है। लिया तो साफ करता 1 घंटा हो गया पूरा करता करता साफ। और मशीन जो है साफ हो चुके हैं, तो इसमें अब व्हील लगा रहा हूँ, इसमें व्हील सेट कर रहा हूँ इसका। और इस मशीन की अभी तो बहुत गारंटी है, 5 साल की गारंटी है। अभी तो 6 महीने हुए हैं, तो 4.5 महीने गारंटी रह गई है इसकी। तो मेरा ध्यान नहीं रहा, नहीं तो मैं कस्टमर केयर पर फ़ोन कर इसकी सर्विस करवाता उनके द्वारा, लेकिन दिमाग में से बातें निकल गई और मैंने अपने आप ही खोल दी, क्योंकि ये जल्दी खटखट कर रही थी, जिस कारण मैंने इसको खोला था। और इसमें तो एक पिन भी मिला है, जो साड़ी में पिन लगा लेते हैं, वो पिन मिलता है इसमें से। और मशीन साफ़ हो जाने के बाद और सेट होने के बाद मैंने मशीन चलानी शुरू कर दिया है। तो मशीन अच्छी चल रही है, जैसी पहले चल रही थी। पहले कुछ आवाज़ भी थी इसमें, लेकिन अब आवाज़ नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ कपड़े के कुछ रुए थे, कपड़ों के जो फंस रहे थे वे निकाल दिया मैंने इसमें से। और पूजा ने खाना बना लिया है, दादी बुआ ने खाना खा रही है, और मैंने भी अपना व्रत खोल लिया है। और देखिए शाम का समय हो चुका है, अच्छा मौसम है, किसी भी टाइम बारिश हो सकती है। ए नंदू और नंदनी और उसी सो रही थी। हाँ। और आप क्या कर रहे थे? मैं खाना खा रही। आप खाना खा रहे हैं? मैं अंगूर का खाना। आप क्या कर रहे हैं आरुष? आप क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? तो सार्थक आप क्या कर रहे हैं? मैं इनके साथ खाना बना रहे हैं। अच्छा, और आरू साहब? अपना ध्यान रखना। तेरे गले में क्या हो रहा है आज? वो तोड़ दिया भाई, ट्रैक्टर तोड़ चुका है, और ट्रैक्टर टूट चुका है। देखिए पैर रख दिया इसने। हाँ भाई, अब भी है मेरे कपड़ों में ब्रेड से पटकी भाई, दिखाओ।
ये देखे नंदू भी ऊपर चढ़ना सोच रही है। नंदू आँख में लग जाएगी इसके, पहनना दो से। देख ये भी ऊपर चढ़ना सोच रही है। नंदू इधर आ जाओ। मोस्टर ट्रक टूट चुका है, दो हो चुके हैं मोस्टर ट्रक के। देखे कौन ले जाओगा, कौन ले जाओगा आप बताओ। ओहो क्या कर रहे हैं आप? नाश्ता कर रहे हैं, डिनर कर रहे हैं। अच्छा हाँ अब बताओ क्या कब हो जाओगे आप? संडे और फ्राइडे में दोनों टाइम जाओगे? कभी भी जा सकते क्या नमस्ते नमस्ते।